प्लॉट में मिट्टी फैलना था तो भैया से बातें करके टोकन लिए गिने बड़े अंकल को पकड़ा के घर पे आके खाना खाए प्लॉट में आ जाता और मिट्टी फैलना स्टार्ट कर दिए थे। ट्रैक्टर पे करके मिट्टी लाके फैल रहा था और मैं टोकन दे रहा। मुझे घर से कुदल भी लाना पड़ता है क्योंकि ट्रॉली में बहुत सारा मिट्टी जमा हुआ था जो कुदल से काट के निकलना पड़ रहा था। कुदल रख के बैठे और कुछ देर बाद गाँव की 2 लड़के आ जाती है। वीडियो कर रहा था तो ये अपने बाल को ठीक कर रहा था। ट्रैक्टर से मिट्टी ला के फैलता जा रहा था और मैं टोकन देता जा रहा था और ये इधर बबंडल ला देती है, धूल उड़ा के पोंछ दे रहा था। ट्रैक्टर से मिट्टी ला रहे थे और इधर इनका कंपटीशन चल रहा था। पहले जंप किए, दौड़ लगाई, पुशअप लगा के खत्म किए और ये है हमारा विनर जो पुशअप मारता है। जो व्यायाम करके कंपटीशन खत्म की, मेरा काम ये लोग कर रहा था और मैं दूर से देख रहा था। पानी पिए, इनको भी पिलाई, पानी पिए, ये लोग अपने कलाकारी दिखाने लग जाती है। इधर हमारा ट्रॉली भी आ जाती है।